हाँ लगाना है तो बोला क्या पता है गोड़े ब्रो थोड़ा ब्रो तर थोड़ा लॉन्च आया स्नो लॉन्च और यहाँ पे जो हमारा गंडोला पॉइंट है यहाँ पे ऑलरेडी जो इंतजाम किए गए हैं यहाँ पे एम्बुलेंसेस लगी है कोई इंजर्ड अगर है तो उसको यहाँ से हॉस्पिटल किया जाएगा शिफ्ट और यहाँ पे जो इलाज के लिए जो भी इंतजाम है वो एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से बिल्कुल है और हम भी यहाँ पे पूरी टीम जो यहाँ पे लगे हैं वो स्पोर्ट्स काउंसिल की हो हेल्थ डिपार्टमेंट की हो यहाँ पे वॉलंटियर्स की हो सो एवरीबडी इज़ ऑन द टोज़ की जो अभी सुनने में आया कि एवलांच जो हुई है तो उसके लिए एवरीबडी इज़ ऑन टोज़ तो वी होप कि ज़्यादा डैमेज नहीं होगा मामूली अभी इंजरीज होगी अच्छा या जैमरुक शहर से तो Tunggu sini lah.